फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आई ब्लॉग के सभी दोस्तों को स्वागत है। मैं रफी इकबाल आया हूँ। नया दिन नया सवेरे, सुबह का 5 बज गया है दोस्तों, और रात भर बारिश हुई है यहाँ पे। काफ़ी बारिश हुई है, काफ़ी बारिश हुई है। 4 बज गया है दोस्तों। बादल अभी घेरे हुआ है, सच में बारिश बहुत तेज से हो रही है। इतनी बुरा स्थिति हो गया इसलिए इससे कुछ कहा नहीं जा सकता। अभी अलर्ट है, आप लोग अपने घर में रहें, बाहर ना जाएं दोस्तों। और देख सकते हैं हम भी मोबाइल का नेट बंद कर दिए हैं, अभी सिर्फ वीडियो बना रहे हैं। आप लोग भी अपने घरों में रहें, मोबाइल का वीडियो देख लीजिए। आप लोगों को पता है, मिलते हैं वीडियो में। बादल एकदम काला सा हुआ है, बारिश लाइट भी है दोस्तों। बहुत ही तेज बारिश हो रही है, देख सकते हैं बहुत ही तेज बारिश हो रही है। इसलिए अपने घरों में रहें। चारों तरफ पानी ही पानी हो गया है, आगे क्या होगा ऊपर वाला ही जानते हैं। बहुत ही बुरा स्थिति है दोस्तों। बहुत ही बुरा स्थिति है, देखिए भी आवाज़ से मालूम चलता होगा। देख सकते हैं काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है। हवा तो नहीं है लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा है, देख सकते हैं। बहुत ही घना और बहुत ही ज़बरदस्त बारिश है, देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। इधर काला, बिल्कुल काला बादल हो गया है, देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत ही ज़्यादा बारिश। तो दोस्तों, आपने देखा कितना ज़्यादा बारिश हो रही है, तो आप लोग मेरे को सब लोग घर करिएगा, इधर उधर तो मेरा ये वीडियो अच्छा लगा आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों, और मेरा चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और पहला काम दबाना। इसी तरह के सामने वीडियो लेकर आता हूँ अगले ब्लॉग में। बाय।